बचपन से एक सपना था कि कोई ऐसा मिले जिसकी खातिर पूरी दुनिया भूल जाऊं। फिर मुझे मोबाइल मिल गया। लड़कियों को हर आदमी को भैया कहने की इतनी बुरी आदत होती है कि सब्जी वाला भैया, फल वाला भैया, रिक्शा वाला भैया, वगैरह वगैरह, भैया सब भैया। तो मैंने भी पूछ लिया, शादी किसके साथ हो रही है? वो बोली, मेरे साथ रोज मेट्रो में आया जाया करते थे, बस उन्हीं भैया के साथ। भारत में लोग हेलमेट नहीं पहनेंगे, लेकिन फोन पर कवर और स्क्रीन गार्ड जरूर लगाएंगे। चाहे अपना सर फूट जाए, लेकिन मोबाइल को कुछ नहीं होना चाहिए। एक रिसर्च से पता चला है कि एक आम आदमी साल में 1800 किलोमीटर चलता है और